Good morning students. How are you all? I hope you all are fine and keeping good health. So students, let's start study today. What is the subject of today students? Today's subject is English. So students, now take out your book Stepping Stone in English and open page number 25, chapter 14, Sound of I and G. What is the topic of today students? Sound of I and G. In the previous class, we will read the sound of double E, double O, CH, SH, double L and double S. Now, today we will read the sound of ING. हमने बहुत सारे साउंड रीड कर लिए अभी तक. आज हम हमारा कौन सा साउंड पढ़ रहे हैं? साउंड ऑफ ING. इसमें क्या होता है? साउंड ऑफ ING को आप कैसे बोलते हैं? इंग. किसी भी वर्ड के पीछे ये साउंड ING अगर हम लगाते हैं तो कैसा साउंड आता है स्टूडेंट्स? इंग. जस्ट लाइक हम कुछ एग्जाम्पल्स रीड आउट करेंगे अभी. इसमें हम क्या अंडरस्टैंड करेंगे कि साउंड ऑफ ING हमने कहाँ पे यूज किया है एंड इसको जब हम बोलते हैं तो कैसा साउंड निकलता है. सो लेट्स स्टार्ट स्टूडेंट. रीड एंड स्पीक अलाउड. अब हम पढ़ेंगे. स्टार्ट. KING. किंग. कैसा साउंड आ रहा है स्टूडेंट्स? इंग का. ING का कैसा साउंड होता है? इंग. किंग मीन्स राजा. RING. रिंग. कैसा साउंड आ रहा है? इंग का. रिंग मीन्स क्या होती है? अंगूठी. SING. सिंग. सिंग मीन्स गाना. देख रहे हो आप? लुक एट द पिक्चर. इस पिक्चर में आपको दिख रहा है ना? SWING. स्विंग. स्विंग मीन्स झूलना. ये क्या है स्टूडेंट? झूला. और झूला पे आप क्या करते हो? झूलते हो ना. सो स्टूडेंट, इन सब वर्ड्स में कौन सा यूज हो रहा है? ING. कौन सा साउंड यूज हो रहा है? ING. लुक एट द पिक्चर. CRYING. क्राइंग. क्राइंग मीन्स रोना. ये बच्चा क्या कर रहा है? ये बच्चा रो रहा है. तो इसमें कौन सा साउंड आ रहा है? ING. जस्ट लाइक EAT. ING. ईटिंग. कौन सा साउंड आ रहा है? ING. ईटिंग मीन्स खाना. PLAYING. प्लेइंग. प्लेइंग मीन्स खेलना. जो आप रोज करते हो, रोज खेलते हो ना. तो स्टूडेंट्स, ये सारे वर्ड्स आपको पता है, बट आपको ये नहीं पता था इसमें कौन सा साउंड यूज हो रहा है. तो ये आज आपने पढ़ा है. इसमें कौन सा साउंड यूज हो रहा है? ING का. नाउ स्पीक अलाउड सम मोर वर्ड्स. ये बहुत सारे और वर्ड्स दे रखे हैं जिससे आपको और अंडरस्टैंड होगा. जस्ट लाइक थिंग, बिंग, डिंग, ड्राइंग, मीटिंग, चीटिंग. Now, so students, it's your homework today. Do page number 26 in your book. Have a nice day. Bye-bye.